हेलो दोस्तों, आज की रेसिपी है आलू बैंगन की सब्जी, जो बहुत इजी और बहुत टेस्टी बनी हुई है। तो इसको बनाने के लिए हमने बैंगन अच्छे से धो के ले लिया है। इसको इस तरह से काट लेंगे, लंबे लंबे से काट लेंगे। और आलू हमने छिलकर आलू भी ले लिया है, उसको भी हम लंबे लंबे इसी तरह से काट लेंगे। एक बैगन है दोस्तों और 2 आलू की सब्जी हम बनाएंगे। कढ़ाई ले लिया है और कढ़ाई में तेल डाल लिया है, और तेल गरम हो जाएगा तो मैं इसमें बैगन डाल दिया है। बैगन फ्राई कर लेंगे। इस तरह से चला के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बैगन फ्राई हो गया है, अब इसको हम निकालेंगे। इसको निकाल के इसी कढ़ाई में मैं आलू फ्राई कर लूँगी। देख सकते हैं दोस्तों, आलू भी फ्राई हो गई है। इसमें डालेंगे राई, जीरा, प्याज डालकर चला लेंगे। और इसमें डालेंगे लहसुन और मिर्ची। इसको अच्छे से चलाएंगे, सुनहरा होते तक हम चलाते रहेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे टमाटर जो पिसा हुआ था। दोस्तों, मैंने 2 टमाटर लिए थे, 2 टमाटर पिसे हैं। फिर इसमें हम डालेंगे मसाला, धनिया, मिर्च, हल्दी, नमक, गरम मसाला सारे इसमें डाल के इसे चला लेंगे, मसाला भूज लेंगे। पानी डालकर दोस्तों अच्छे से इसको पकड़ लेंगे, मसाला और टमाटर को। दोस्तों, मसाला पक गया है। अब इसमें हम डालेंगे बैगन डालकर इसको चला लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे आलू। आलू डालने के बाद इसको अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें डाल देंगे पानी।
इसको ढक के पका लेंगे। तो दोस्तों अभी इसे फिर से चलाएंगे। देखो दोस्तों सब्जी बनकर तैयार हो गई है। कितनी अच्छी और कितनी टेस्टी है। कैसे बनी है कमेंट करके बताना, और जो अच्छी बनी हो तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना। हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।